डिनर में और ट्रेन में मिलेंगे हम साथ में। तो ट्रेन में हमारा खाना आ चुका है। तो आप देखें यहाँ पर अच्छी गर्मा गर्म रोटियाँ सर्व की गई है। इसके साथ ये मटर टमाटर और गाजर भी दिख रहा है मुझे। मटर टमाटर गाजर की बहुत ही बढ़िया सी वेज है। इसके साथ 2 बढ़िया से रसगुल्ले हमें दिए गए हैं, रायता दिया गया है और यहाँ पर कुछ सब्जी है। आई थिंक ये भी मटर राजमा दिख रहा है हमें शायद। हाँ, और हमने जो नया प्रयोग किया है कि मोहित जी हमारे सेव लेकर चले थे इंदौर घर से। इसको हमने बीच बीच में सेव परमल के रूप में भी उपयोग किया, लेकिन आज ट्रेन में हम इसे सेव के रूप में उपयोग कर रहे हैं। तो चलते हैं, खाते हैं इसे हम और फिर रिव्यू देते हैं।